अल्लाह तो मेहरबान है कि बारिश बरस रही है। गर्मी हब्स का जोर टूट गया है, समंदरी हवाएं भी बहाल हो गई हैं। सांस में सांस आई, वरना तो गर्मी से लोग मर ही जाते। 10 साल की जद्दोजहद के बाद बिलाखिर कराची में भी होने जा रही थी पाक श्रीलंका वनडे सीरीज। दोनों मुल्कों की टीमें स्टेडियम पहुंच गए, मुतबादिल रूट भी तैयार कर लिए गए। शायकीन क्रिकेट ने स्टेडियम का रुख कर लिया। पाक फौज और रेंजर्स ने नेशनल स्टेडियम और अतराफ का इलाका तकरीबन नो गो एरिया बना दिया, लेकिन गहरे सुरमई बादलों ने सब सिक्योरिटी हिसार तोड़ दिया। और बारिश ने ऐसी जबरदस्त इनिंग खेली कि जल थल एक हो गया। खिलाड़ी, शायकीन और कराची वाले सब के सब मुंह तकते रह गए। स्टेडियम के अंदर और बाहर हर तरफ पानी ही पानी हो गया। मरते क्या न करते, 3 रोजा वनडे सीरीज का पहला मैच मंसूख करना पड़ा। शायकीन की मर्जी है, इस टिकट के पैसे या तो वापस ले लें या फिर अगले मैच में इस्तेमाल कर लें। 29 सितंबर को होने वाला मैच अब 30 सितंबर को होगा और 2 अक्टूबर वाला मैच अपने मुकर्ररा वक्त और मुकर्ररा मुकाम पर ही होगा। महकमे मौसमियात ने साफ कह दिया है कि राजस्थान से आने वाला बारिश का सिस्टम वापस लौट गया है। अब सब क्लियर है।